हमारी गली आ जाना। ये है हमारा दोस्त जो कर रहा है यहाँ 1 साल से तैयारी। इसी के पास हम रहते हैं इस रूम पे। अब हम चले चाय पीने। तो गाइस हम चले चाय पीने। चल करण आजा। 10 साल से समझ सकते हैं किस लेवल का आदमी है भाई। क्या छोड़ो, हम चलते हैं चाय पीने। ये है यहाँ की 6 रुपये वाली कुल्हड़ चाय। और ये है करण, इसकी कुल्हड़ चाय का मज़ा ले रहा है। और ये इसका फ्रेंड जो यूपीएससी की तैयारी कर रहा है, हम आपको बताए थे। फिलहाल हम चाय का मज़ा लेते हैं, मिलते हैं आपसे बाद में। बाय। चाय हो गई ख़त्म। चाय थी बहुत स्वादिष्ट। अम्मा चाय बहुत अच्छी बनाती है। दिन में पता नहीं कितने लोग चाय पीने आते हैं यहाँ पर। सिर्फ 6 रुपये की चाय, पैसे नहीं है, फ्री में ले लो। भाई कुछ भी बोलो, पर इलाहाबाद में घर ए वन है, नंबर 1 घर है यहाँ पे। क्योंकि देखो इस घर में 4 डॉक्टर हैं, तो घर तो होगा ही बेस्ट। और भी भाई एक से एक घर है यहाँ पे, बहुत आलीशान घर है यहाँ। क्योंकि आईएएस आईपीएस और वकीलों के ही घर होंगे यहाँ पे, तो बेस्ट ही होंगे। एक घर ये देखो भाई। भाई ये भी बहुत प्यारा घर है, बहुत ही प्यारा घर है। पर ठीक है भाई, अगर नौकरी होगी तो सब कुछ जायज़ है। अगर नहीं होगी तो कहीं ठेला लगा के लिखे होंगे बीटेक चाय वाला, एमबीए चाय वाला, या बेरोजगार चाय वाला। भाई पैसा है तो सब कुछ है, इसलिए मेहनत करो, अपना 100% दो और अच्छा लाइफ स्टाइल जियो। भाई गरीब के घर पैदा होना खता नहीं है, गरीब मर जाना खता है। ये है भाई यहाँ का इलाहाबाद का पार्क, जिसमें सभी लोग घूमने आते हैं। बहुत लोग हुए यहाँ पे। ये देखो भाई बहुत बड़ा पार्क है, इसमें बहुत लोग आते हैं। बहुत भैया लोग आते हैं, बहन लोग आते हैं, आंटी भी हैं, काफ़ी लोग हैं यहाँ पे। भाई हम तो चल दिए टहल के अपने रूम पर। इस साला आधे घंटे से वेट कर रहे हैं, करण अंदर ही घुसा, लड़कियां ताड़ रहा होगा साला, आ ही नहीं रहा। साले की नीयत डोल जाती है अंदर लड़कियों को देख के। कोई बात नहीं, हम तो बाहर वेट कर लेंगे। वो दिखा आ ही रहा है, आ रहा है, आ रहा है, आ रहा है, आ रहा है। ये रहा अपना मुटुआ करण। करण इधर चलो, चलते हैं रूम पे। खाना क्या बनाया? हाँ भाई आज खाना भी, खाने में क्या बनाया जाए? यहाँ तो अच्छा अच्छा मिल रहा है, बट ये तो हमारे बजट में नहीं है। ऊपर से पेट खराब हो जाता है। पापा फूफा हमारे बोलते हैं बेटा बाहर से खाने से अच्छा है तुम घर का खाओ, मस्त खाओ। और तू इतना अच्छा बनाता है यार, फिर तो तेरे हाथ का तो खाना बनता है। बता फिर आज क्या बना रहे हैं हम लोग, बता। अरे ढंग में बोल दे, पोपट मत कर। आज हम दाल चावल बनाए। दाल चावल बनाया था ना, पीले चावल। तो क्या बनाए? सुबह कढ़ी बनाई थी हम लोगों ने। नुनुआ की सब्जी है। सही सही बता यार। तरुई क्या? तरुई तरुई तरोई? अरे हमारे यहाँ तोरी बोला जाता है, इधर तुरोई बोला जाता है। भाई तुरोई बना रहे हैं गाइस हम, तो दिखाते हैं हम आपको वहाँ पे रूम पे जाके। आज हम तुरोई तुरोई